तो हेलो गाइस, कैसे हैं आप सब लोग। मैं फिर से आ चुका हूँ इस क्लास डी एम्पलीफायर का रिव्यू लेके। तो मैं कुछ देर बाद अभी सॉन्ग सुन रहा था। क्या एक नंबर गाइस बेस मार रहा है। आप लोग प्लीज़ एक बार हेडफोन लगा के सुनना। क्या बेस मार रहा है गाइस, आप लोग फील करना गाइस। पूरा घर हिला दे रहा है पूरा। मैं जिधर पे बैठा हूँ पूरा वो शेक हो रहा था गाइस। रुको मैं साउंड टेस्टिंग शुरू करता हूँ, आप लोग हेडफोन लगा लेना। और गाइस मैंने क्वालिटी के लिए सोनी का स्पीकर यूज़ किया हूँ। आप लोग हेडफोन लगा लेना जल्दी से। गाइस ये लोग पावर चेक करो। गाइस देखो पूरा पूरा हिल रहा है। रो गाइस दूसरा गाना चलाता हूँ। आप सब बेस फील करो गाइस। और साउंड क्वालिटी तो एक नंबर है। कमरे में घुसता जैसे हाथी, टेबल बैठा तो फिर गांधी करते मोटा 400 का होते तंगे चलती लाठी। हमने हार से सीखा और सीखो से जीत बना दी। सोना था हर राम तभी तो किस्मत हो रही चांदी चांदी है। मिनी से नेता दिल्ली दूजे दिन में बैठा बाली पंगा चीते से तो समझो रास्ता पिल्ली का टेका लिए है। मैं अभी साउंड टेस्टिंग कर ही रहा था, क्या करंट चला गया यार। मैं अभी वीडियो शूट कर ही रहा था गाइस, अभी करंट जाना था। तो गाइस मैं अब कुछ नहीं कर सकता, अब तो बहुत देर में करंट आने वाला है। तो मैं एक 8 इंच का सबवूफर ऑर्डर किया हूँ। तो वो जब आ जाएगा तो मैं अच्छे से इस क्लास डी एम्पलीफायर बोर्ड का रिव्यू कर दूंगा, ठीक है गाइस। तो अभी मैं कुछ नहीं कर सकता, सॉरी गाइस। तो मिलता है नेक्स्ट वीडियो में।